पैशन प्लस बाइक है कस्टमर की। कस्टमर जब भी गियर गिरा था घड़ांग घड़ांग आवाज़ आ रही है पीछे व्हील में, गियर बहुत टाइट है, पीछे गियर गिराने पे आवाज़ बहुत आ रही थी। तो इसके अंदर हमने खोल के देखा तो ड्रम रबड़ किसी ने उल्टे लगा दिए थे पंचर वाले ने, तो उसके कारण से रबड़ सारे ख़त्म हो गए। तो इसके कारण से गाड़ी में आवाज़ बहुत आ रही थी, कस्टमर परेशान हो गया था कि आवाज़ कैसे आ रही है, क्या आ रही है। तो हमने खोल के देखा था ड्रम रबड़ सारे ख़त्म हो गए इसके अंदर। ड्रम रबड़ ख़त्म होने से एलॉय में थोड़ा डैमेज भी हो गया है, ये रबड़ की साइड में आप देख ही रहे होगे। तो इसके कारण से ड्रम रबड़ कारण से ये सारी प्रॉब्लम हुई है। तो हमने जिनियन ड्रम रबड़ डाले इसके अंदर, कस्टमर को गाड़ी चला के भी दिखा दी हमने और कस्टमर की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। कस्टमर ने कहा कि मेरी गाड़ी अब ओके है, ठीक है। तो कभी भी आपकी गाड़ी पंचर हो किसी की भी हो तो ड्रम रबड़ का खासकर ध्यान रखें। ड्रम रबड़ के बहुत से पंचर वगैरह बनाते हैं जो उनको मालूम नहीं रहता, वो उल्टे लगा देते हैं, इसके कारण से ड्रम रबड़ ख़त्म हो जाते हैं और एलॉय डैमेज हो जाता है इसके कारण से। इसलिए खासकर ये ड्रम रबड़ का ज़रूर ध्यान रखें, पास में खड़े रह के जब भी लो लगाया जाए जब भी, तो ये ध्यान रखना ज़रूरी। नहीं तो ड्रम रबड़ के कारण से एलॉय ख़त्म होने के चांस ज़्यादा हैं।